खुश्क खांसी और बलगमी खांसी, इसमें क्या फ़र्क होता है? सर, जो खुश्क खांसी है उसमें जो बलगम है या रेशा है वो खुश्क हो जाता है। खुश्क होके वो है ना आपकी सांस वाली नालियाँ वो बंद कर देता है, जिससे आप सांस लेते हैं तो सीटी की आवाज़ आती है, लेकिन आप खांसते हैं, दर्द होती है, जकड़न होती है, लेकिन बलगम बाहर नहीं निकलती। और जो बलगमी खांसी होती है उसके अंदर जो बलगम है वो नरम हो जाती है और बाहर निकलना शुरू हो जाती है। तो जो खुश्क खांसी होती है उसके लिए बेहतरीन जो चीज़ है ना वो अदरक का कावा है। अदरक का कावा शहद से मीठा करके आप सुबह दोपहर शाम ले, इंशाल्लाह आपकी जो खुश्क खांसी है या सांस लेने में आपको दुश्वारी होती है वो ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। और बलगमी खांसी के लिए? बलगमी खांसी के लिए आप जो मुलट्ठी का कावा आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बलगमी खांसी ठीक हो जाएगी। ठीक है हकीम साहब, दो आपने कावे बताए कि खुश्क खांसी के लिए आप अदरक का कावा यूज़ करें और दूसरे के लिए बलगमी खांसी के लिए मुलट्ठी का। इसके अलावा भी कोई और इसका इलाज मौजूद है? इसके अलावा ऐसे पेशेंट जिनका ब्लड प्रेशर लो होता है, बलगम जो है वो सफ़ेद कलर की आती है और बहुत कसरत से आती है, तो उसके लिए बड़ा बेहतरीन चीज़ है कि अजवाइन, कलौंजी और इसके साथ आप सौंफ डालें। अजवाइन, कलौंजी और सौंफ, और चौथी चीज़ दारचीनी। ये चार चीज़ों को आप कावा जो है ना वो चुटकी चुटकी डाल लें। चार चीज़ों का कावा सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपकी वो वाली बलगम जो सफ़ेद कलर की आती है और पेशेंट का जो है ना ब्लड प्रेशर भी लो होता है, जिसमें नकाहत कमज़ोरी होती है और खांसते खांसते जो है ना वो उल्टी भी कर देता है और जकड़न होती है, सीने में दर्द होती है, सर में दर्द होती है, तो इंशाल्लाह ये चार चीज़ों के कावे के इस्तेमाल से इंशाल्लाह उसकी तमाम अलामत ठीक हो जाएंगी और उसकी जो बलगम वाला है, रेशा आ रहा है, उसकी वजह से जो खांसी हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह।